एक वक्त था जब किसान बैलों से खेत को जोतता था। फिर कुछ समय बाद ट्रैक्टर आ गए। फिर किसान ट्रैक्टर से जुताई करने लग गए और अब दुनिया का पहला ड्राइवरलेस ट्रैक्टर आ चुका है। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। दिग्गज अमेरिकी कंपनी जॉन डीरे ने पहला बिना ड्राइवर के चलने वाला ट्रैक्टर तैयार किया है। ये ट्रैक्टर किसान अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकेंगे। ये ट्रैक्टर इतना स्मार्ट है कि इसके सामने अगर कोई जानवर आ जाता है तो वह जुताई करना बंद कर देगा। ये सेल्फ ड्राइविंग ट्रैक्टर किसान दिन हो या रात 24 घंटे कभी भी चला सकेंगे। तो कैसा लगा आपको ये ट्रैक्टर? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।